और ये हमारा एक लेवल मतलब इतना गिर चुका है हसद इतना हमारे अंदर आ गया और आप सब इसकी तस्दीक करेंगे वाक़ता हकीकाता ऐसे है हमसे भी हो जाता है एक देहात में ना जैसे छोटी छोटी दुकानें होती हैं देहातों में लगाई होती हैं तो एक दुकान में ना किसी दूसरे बंदे ने जाकर ना उसको बोला कि यार मेरे पास पैसे नहीं है तू ना मुझे कुछ उधार दे दे यकीन जाने ढाई से चार सौ रुपए का उसने उधार लिया है कोई पैसे मामूली सी रकम है ढाई सौ से चार सौ रुपये बस इतना उधार लिया अब साफ है जिसने दुकान डाली है वो भी गरीब है उसने भी एक एक इकट्ठा करके अपना मार्जिन बनाना है तो उससे चार सौ उधार लिया उसने हफ्ते बाद बोला कि यार पैसे वापस कर दो अगर दे देंगे ऐसे हम करते हैं ना किसी से उधार लें दुकान वाले से वो यार दस रुपये तो उधार है तेरे दस रुपये उसका हजार है तेरे दस रुपये लेकिन उसने हज़ार की चीज़ ले आके रखी थी जिसमें से दस रुपये का मुनाफा होना था वो हज़ार उसका लगा हुआ है तो तू तो आराम से फिर रह गए यार दस रुपये की कौन सी औकात है तेरे सथ, तेरी नज़रों में नहीं है लेकिन पिछले का तो पूरा दिन ज़ाया हुआ है ना एक हज़ार की चीज़ बेचने में तो कहने लगा नहीं दे देंगे यार कोई नहीं कल दे, दे देंगे अगला दिन पैसे और यार दे देंगे ऐसे हम भी करते हैं अब खुदा सख्त गुनाह है इस तरह कहना कि कोई बंदे के साथ आप कोई वादा कर लें जुबान किसी के साथ कर लें फिर उससे फिर जाए यह वादा खिलाफी है किसी को जुबान दे के फिर जाना कहना लगा यार दे दाँगे हफ्ता गुजरा महीना गुजरा साल गुजरा उसको यार गुस्सा चढ़ गया चलो तो भला यार अल्लाह के बंदे तीन चार सौ रुपया दे दे क्यों मेरे जो ना वो दुकानदारी ख़राब कर रहा है हर रोज़ मुँह मारी हो जाती है फ़ायदा है कोई करने का यार चार सौ रुपये चार सौ के पीछे मर रहे तो इतना कमी, कमी ना हो गया इस तरह उसने बात की लड़ाई हो गई लड़ाई ऐसी हुई कि बात जो है ना कत्ल तक जा पहुंची कत्ल भी हो गया। गए लड़ाइया बढ़ गई सिर्फ चार सौ के पीछे एक दूसरे के खानदान से लोग कत्ल हो गए मुकदमा अदालत में पेश हो गया अब दोनों फ्री कैन हम भी ऐसे करते गए अगर हमारा मुकदमा चला जाए अदालत में चाहे हम सच्चे हैं या झूठे हम कोशिश करेंगे कि हम जीत जाएं और हम जीतने के लिए जी जान का जोर लगाते हैं पैसा लुटाते हैं कि यार मैं केस जीत जाऊं नहीं तो मेरी तो थू थू हो जानी है उधर भी यही मामला केस जीतने के लिए दोनों फ्री कैन ने जी जान का जोर लगाया हर चीज बेच डाली हर चीज बेच कर जनाब वो केस लड़ रहे हैं जब उधर से भी पैसे खत्म हो गए उधर से भी पैसे खत्म हो गए सुलाओ मालो दौलत गया उसके भी जानवर गए ज़मीन जायदाद गई उसकी भी गई सब कुछ ख़त्म हो गया सिर्फ चार सौ रुपए के पीछे दोनों लड़े जी जान से लड़े जब पैसा ख़त्म हुआ दोनों की सुलह हो गई अब वो अहमक बंदा जिसने पैसे देने थे जिसकी वजह से लड़ाई बढ़ी अब वो अगले दिन वहाँ से गुजरा जब केस ख़त्म हो गया सुलह हो गई पैसे भी उसके भी लगे उसके भी लग गए अब दूसरे दिन जब बाहर आए ना सारे दूसरे दिन वही बंदा जिसने पैसे देने थे वो आगे से गुजरा कहने लगा हाँ दस ले लिए मेरे से पैसे तूने यार खुदा के बंदे चार सौ रुपया ना देने की वजह से तूने लाखों खर्च कर दिए ये हसद है ये बुग्ज है और ये ये चीज हमें खराब कर रही है एक केस हो चाहे हम हक पर हैं या ना हक है हम जीतने के लिए हजरत जी, जी जी जान का जोर लगा देते यार तू माफ करते यदी से मुबारक है कि अगर कोई बंदा हक पर होने के बावजूद भी अपना हक हाँ छोड़ देता है कि यार कोई नहीं यार तू ले जा तूने नाल साथ लेके है कब्र में लेके जाएगा इधर ही छोड़ जाएगा ना यार ठीक है तू ले जा फरमाने फरमान है कि अगर कोई बंदा हक पर होते हुए भी अपना हक हाँ छोड़ दे तो आका करीम रेखी सला सलाम ने फरमाया कयामत के रोज़ मैं उसको रब तआला से उसका हक दिलवाऊंगा ये अच्छा है कि वो अच्छा है यकीनन वो अच्छा है ये तो दुनिया तो महज एक धोखा है तो इस चीज़ से बचें अपनी नेकियां ना ज़ाय करें अपनी नेकियों को ख़त्म न करें एक एक नेकी बड़ी कीमती है ये क़यामत वाला दिन पता चलेगा हर वक़्त दुआ करें कि बारी तआला हमें हसद से महफूज फरमाए हमें शरीरों के शर से महफूज फरमाए यह हर वक्त दुआ करनी चाहिए रब तआला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए